वेलकम बैक टू आवर नेक्स्ट वीडियो। तो दोस्तों आप कैसे हैं? आई होप आप अच्छे होंगे। आज हम कुछ बाइक में कुछ न्यू करेंगे और कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। तो इसमें हम आपको आज ड्यूक का एग्जॉस्ट साउंड सुनाएंगे जो 3 टाइप से होंगे। और पापा भी थे वहाँ पे। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। और जिसमें हम आपको 3 टाइप का साउंड सुनाएंगे, जिसमें पहला है स्टॉक साउंड है, और सेकंड आपका डीबी किलर हटा के, और थर्ड है अंडर वैली पे। तो तीनों साउंड सुनाएंगे। मैंने फ़िलहाल तो मैं अभी अंडर वैली हटा के ही बाइक चला रहा हूँ। मैंने अपना स्टॉक एग्जॉस्ट दोस्त के पास दिया हुआ है, तो शायद आई होप उसने स्टॉक एग्जॉस्ट में डीबी किलर रिमूव कर दिया होगा। तो चलो हम वैसे भी उसके शॉप में पहुँचने वाले हैं, तो देखते हैं कैसा साउंड होता है। तो फाइनली गाइज हम यहाँ दोस्त के वहाँ पहुँच चुके हैं। अब देखते हैं उसने करवाया है ठीक कि नहीं, कैसा करवाया है, तो देखते हैं। फ़िलहाल अभी अंडर वैली पे बाइक है, तो इसका साउंड सुनाते हैं आपको। ज़्यादा ज़ोर से नहीं करेंगे क्योंकि अभी लोग डिस्टर्ब ना हो जाए कहीं। तो दोस्तों हमने बुला दिया है अपने दोस्त को, और वो आ ही गया होगा। हाँ, वो आ गया एग्जॉस्ट लेके। देखते हैं कैसे कैसे इसने रिमूव करवाया है। दिखा बोला कहाँ से कराया? एक टायर वैसे। अच्छा अच्छा, इलेक्ट्रिकल वेल्डिंग थी उनके पास, उससे काटा उसने। नहीं नहीं, सही है। देख सकते हो दोस्तों, अब यहाँ से कटवाया बेल्डिंग के थ्रू। चलो इसको जोड़ते हैं और फिर इसका साउंड सुनाते हैं। तो दोस्तों हमारा स्टॉक एग्जॉस्ट अब लग रहा है डीबी किलर हटा के। अब इसकी फिटिंग स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों हमारा स्टॉक एग्जॉस्ट फाइनली लग गया है, और अब आप उसका साउंड सुनाते हैं। फाइनली दोस्तों अब हमारा जो सेटअप था एग्जॉस्ट का वो कंप्लीट हो चुका है। और एक तो मैंने फ़ोन से वीडियो बना दी है साउंड की, बाकी मैं अब आपको थोड़ा सा इसमें अब सुना पाऊँगा, तो शायद साउंड आए ना आए, उसका डाउट है थोड़ा सा। देखते हैं कैसा आता है साउंड। तो मेरे साथ जा रहा है अविनाश और अंशुल। ये लोग थोड़ा शॉर्ट्स बनाना चाहते हैं, इसलिए साथ आए हैं, और हम आपको साउंड सुनाते हैं कैसा आता है इसका साउंड जब हम थोड़ा आरपीएम बढ़ाएंगे। तो ज़्यादा नहीं मैं भगाऊँगा, फर्स्ट और सेकेंड गियर में देखते हैं कितना का साउंड आता है। तो इस टाइप का कुछ साउंड है, तो शायद साउंड अच्छा ही आता होगा आई थिंक। एक बार फिर सुनाता हूँ मैं आपको कि साउंड कैसा है। इस टाइप का कुछ साउंड था। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। बाकी मैं एक आप साइड से वीडियो बना के सुनाता हूँ। तो गाइज एक बार आपको फ्लाई बाय में सुनाते हैं साउंड कैसा आता है। आई होप साउंड अच्छा ही आया होगा। ज़्यादा तो हमने भगाई नहीं वैसे शायद। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।